ये 4 कोर कनेक्टर की तरफ स्प्रे कर रहे हैं और अभी आप देखेंगे कि इसकी STFT शॉर्ट टर्म फ्यूल फ्लेम इम्प्रूव होगी, जो कि तकरीबन 20 के ऊपर पड़ी हुई थी। अभी आप देखेंगे ये 17 पे आई है, तो इसका क्लियर इंडिकेशन है कि इट हैज़ गॉन टू, ये यहाँ पे एयर लीक है। इसी चीज़ को फिर हमने फर्दर कंफर्म किया